हेलो गाइस, वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल जेबीआर ऑनलाइन क्लासेस। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। सो हेलो एवरीवन, नाउ इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू स्टार्ट एक्सरसाइज 2.2 फ्रॉम सम नंबर 7। ओके, फॉर द प्रीवियस वन प्लीज चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, द लिंक विल बी देयर। दिस इज द थर्ड पार्ट फ्रॉम दिस एक्सरसाइज। सो हियर सम नंबर 7, prove the following. So the first one, number 1, sine inverse 1 by root 5 plus sine inverse 2 by root 5 and that one equal to pi by 2. You have to prove this one, that one equal to pi by 2. So first here, as you have sine inverse 1 by root 5 plus sine inverse 2 by root 5, that means here you can apply the formula. First write down the formula: sine inverse x plus sine inverse y, that one equal to, so write down here, equal to sine inverse first x, then root over y minus, 1 minus y square, then y, and root over 1 minus x square. Okay. So, it is the formula of sine inverse x plus sine inverse y. So, by applying this formula, you can write down here sine inverse. Then x means 1 by root 5. Then under root 1 minus y square. Y square means 2 by root 5 whole square. So, 4 by 5. Then plus y means 2 by root 5. Under root 1 minus 1 by root 5 whole square. That means 1 by 5. So, sine inverse here 1 by root 5 into here 1 minus 4 by 5 means 5 minus 4, that means 1 by 5, so again 1 by root 5. Okay, the square root of 1 by 5, that one equal to 1 by root 5. This one here 1 by root 5, so 2 by root 5, here 5 minus 4, so root over 4 means 2, and here root 5. So that one equal to here sine inverse 1 by 5 plus 2 to the 4, so 4 by 5. So after addition you will get sine inverse 1, and sine inverse 1 means here pi by 2, because sine pi by 2 equal to 1, so pi by 2, that is your answer. Now next one, number 2. In number 2 here you have cos inverse 4 by 5 plus cos inverse 12 by 13, that one equal to cos inverse 33 by 65. So first write down the formula here: cos inverse x plus cos inverse y, that one equal to cos inverse xy minus root over 1 minus x square into root over 1 minus y square. So by applying this formula, here cos inverse xy means 4 by 5 into 12 by 13 minus root over 1 minus x square means 16 by 25. Then root over 1 minus here 144 by 169. So cos inverse here 12 4 is 48, 5 13 is 65, minus here root over 9 by 25, and this one here 25 by 169. Okay, so cos inverse 48 by 65 minus 3 by 5, 5 by 13. So 5 5 cancel out. So now the LCM here is 65. So 48 minus 35, that means 15. So cos inverse here 33 by 65, and that one equal to your right hand side. So proved. Now next, number 3. Number 3 here, cos inverse 3 by 5 plus sine inverse 12 by 13. You have to prove this one, sine inverse 56 by 65. अब यहाँ पर देखिए, आप एक आपके पास एक cos inverse दिया हुआ है, एक sin inverse दिया हुआ है।
कॉस इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स वाई का फॉर्मूला मालूम है, साइन इनवर्स एक्स साइन इनवर्स वाई का फॉर्मूला मालूम है, बट मिक्सअप कोई फॉर्मूला नहीं है। आपका आंसर साइन इनवर्स पे होना चाहिए। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पर कॉस इनवर्स को साइन इनवर्स में कन्वर्ट कर सकता हूँ तो मैं यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स प्लस साइन इनवर्स वाई का फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकता हूँ। ओके, अब यहाँ पर कॉस इनवर्स एक्स मान लीजिए, सो कॉस इनवर्स एक्स को अगर साइन इनवर्स एक्स में कन्वर्ट किया जाए सो फॉर्मूला होता है साइन इनवर्स वन माइनस एक्स स्क्वायर। ओके, कॉस इनवर्स एक्स इक्वल टू साइन इनवर्स रूट ओवर वन माइनस एक्स स्क्वायर। इस फॉर्मूला के हिसाब से यहाँ पर मेरे पास कॉस इनवर्स थ्री बाई फाइव है, सो यहाँ पर हो जाएगा साइन इनवर्स रूट ओवर वन माइनस नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, सो साइन इनवर्स ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव इसको रूट करेंगे तो यहाँ पर फोर बाई फाइव, साइन इनवर्स फोर बाई फाइव दैट वन इज इक्वल टू कॉस इनवर्स थ्री बाई फाइव, सो यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे साइन इनवर्स फोर बाई फाइव प्लस साइन इनवर्स ट्वेल्व बाई थर्टीन। नाउ यू कैन इजिली अप्लाई द सेम फॉर्मूला साइन इनवर्स एक्स प्लस साइन इनवर्स वाई और इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा साइन इनवर्स 56 बाय 65। सो आई होप यू कैन सॉल्व दिस वन। सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू सम नंबर 4। इन सम नंबर 4 यू हैव 10 इनवर्स 1 बाय 3 प्लस sec इनवर्स रूट 5 बाय 2 एंड दैट वन इक्वल टू यू हैव टू प्रूव पाई बाय 4। ओके, अब यहां पर देखिए tan इनवर्स दिया हुआ है। अब tan इनवर्स x के साथ tan इनवर्स y का फॉर्मूला आता है बट tan के साथ sec का कोई फॉर्मूला नहीं आता है, इसीलिए हमको यहाँ पर क्या करना होगा, हमको यहाँ पर पहले sec को tan में कन्वर्ट करना होगा। क्लियर। अब यहाँ पर देखिए अगर मान लीजिए sec इनवर्स रूट ओवर 5 by 2 दैट वन इक्वल टू x तो यहाँ से हम लिख सकते हैं sec x इक्वल टू रूट 5 by 2 हो गया। अब इसको अगर स्क्वायर करेंगे sec स्क्वायर x इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा 5 by 4। अब sec को ये 5 by 4 अब tan स्क्वायर x का क्या फॉर्मूला होता है, tan स्क्वायर x का फॉर्मूला होता है sec स्क्वायर x माइनस 1 क्योंकि sec स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1 होता है। अब यहाँ पर अगर sec स्क्वायर x का वैल्यू 5 by 4 यहाँ पर लिख दिए 5 by 4 माइनस 1 सो हो गया 1 by 4। ओके, दैट मींस अब यहां से आ जाएगा tan स्क्वायर x इक्वल टू 1 by 4। ओके, सो tan x इक्वल टू 1 by root 2 सॉरी 1 by 2 नॉट 1 by root 2 1 by 2। अब tan x इक्वल टू 1 by root 2 इसका मतलब x हो गया यहाँ पर tan इनवर्स हाफ। ओके, x हो गया यहाँ पर tan इनवर्स हाफ। अब x का वैल्यू क्या था, यहाँ पर x का वैल्यू था sec इनवर्स रूट फाइव बाई टू, सो यहाँ पर हम x की जगह आप लिखेंगे tan इनवर्स, सो यहाँ पर लिखिए tan इनवर्स 1 बाई 3 प्लस tan इनवर्स हाफ। अब यहाँ पर हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे tan इनवर्स x प्लस tan इनवर्स y, इसका फॉर्मूला आपको मालूम ही है, tan इनवर्स ऊपर में होगा x प्लस y दैट मींस 1 बाई 3 प्लस 1 बाई 2, नीचे होगा 1 माइनस x इंटू y हो गया। सो इस तरह से ऊपर में आ जाएगा 6 LCM, so that is 5 by 6, ऊपर में हो गया 5 by 6, और नीचे भी यहाँ पर आ जाएगा 5 by 6, so that one equal to tan inverse 1, अब tan inverse 1 means pi by 4, so your answer is pi by 4, and it's proved, क्योंकि 1 का मतलब होता है tan pi by 4, tan 10 cancel out, so your answer is pi by 4, चलिए next one, sum number 5, sum number 5 में दिया हुआ है cos inverse 4 by 5, प्लस tan इनवर्स 3 बाई 5, ओके दैट वन इक्वल टू यू हैव टू प्रूव दिस वन tan इनवर्स 27 बाई 11। अब यहां पर देखिए cos दिया हुआ है tan दिया हुआ है तो इसका मतलब cos को हम यहां पर tan में कन्वर्ट करेंगे। ओके, सो cos को tan में कन्वर्ट करने के लिए पहले हम यहां पर cos इनवर्स 4 बाई 5 इक्वल टू x लिखेंगे That means cos x equal to हो गया 4 by 5, so इस तरह से sec x हो गया 5 by 4, फिर इसको square लिखेंगे sec square x equal to 25 by 16, अब tan square x का formula apply करेंगे, so sec square x यानी 25 by 16 minus 1, so 9 by 16, इस तरह से tan x equal to हो गया 3 by 4,
दैट मींस x इक्वल टू आपके पास आ गया tan इनवर्स 3 बाई 4. इट्स वेरी इजी. सो यहां पर लिखेंगे tan इनवर्स 3 बाई 4 प्लस tan इनवर्स 3 बाई 5. नाउ यू नो द फॉर्मूला ऑफ tan इनवर्स x प्लस tan इनवर्स y. इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा. ओके, सो आई होप यू कैन सॉल्व दिस वन एज सेम एज द प्रीवियस वन. नाउ नंबर सिक्स. नंबर सिक्स, कॉस इनवर्स 5 बाय रूट 41 प्लस कॉट इनवर्स 4 बाय 5, दैट वन इक्वल टू यू हैव टू प्रूव पाई बाय 2. ओके, दैट वन यू हैव टू प्रूव पाई बाय 2. तो यहां पर देखिए, जो कॉस इनवर्स था, हम फिर से यहां पर कॉस इनवर्स 5 बाय रूट 41 इक्वल टू एक्स लिखेंगे. सो हो गया कॉस एक्स इक्वल टू 5 बाय रूट 41. सो सेक एक्स इक्वल टू हो गया रूट 41 बाय 5. सो टेन स्क्वायर एक्स इक्वल टू हो गया सेक स्क्वायर, दैट मीन्स 41 बाय 25 माइनस 1. ओके, अब 41 से 25 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, यहां पर 6 1 सो 25, दैट मीन्स टेन एक्स इक्वल टू 4 बाय 5. सो x इक्वल टू tan इनवर्स 4 बाय 5. ओके, सो इस तरह से द फर्स्ट वन tan इनवर्स 4 बाय 5. नाउ cot इनवर्स को tan इनवर्स पे कन्वर्ट करेंगे, सो tan इनवर्स 5 बाय 4 हो जाएगा. ओके, cot इनवर्स x इक्वल टू tan इनवर्स 1 बाय x होता है, सो tan इनवर्स 5 बाय 4. अब यहां पर tan इनवर्स x और tan इनवर्स y का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, 4 बाय 5 प्लस 5 बाय 4, 1 माइनस 4 बाय 5 इंटू 5 बाय 4. ओके, सो यहां पर हो गया tan इनवर्स, ऊपर में यहां पर आ जाएगा 4 बाय 5 प्लस 5 बाय 4, और नीचे देखिए यहां पर 1 माइनस 1, इसका मतलब 0 हो गया. अब 0 से कोई भी यहां पर डिफाइंड नहीं होगा, सो अनडिफाइंड हो जाएगा. सो tan इनवर्स यहां पर अगर अनडिफाइंड हो गया, इसका मतलब पाई बाय 2, क्योंकि tan pi by 2 का वैल्यू होता है अनडिफाइंड. ओके, सो इस तरह से प्रूव हो गया. आई होप इट्स क्लियर. नाउ नेक्स्ट वन, सम नंबर 7. इन सम नंबर 7 यू हैव sin इनवर्स 1 बाय रूट 17 प्लस cos इनवर्स 9 बाय रूट 85, दैट वन इक्वल टू यू हैव टू प्रूव tan इनवर्स हाफ. So, इसका मतलब पहले हम यहां पर क्या करेंगे, पहले हम यहां पर साइन इनवर्स को टेन इनवर्स में कन्वर्ट करेंगे. ओके, नाउ कन्वर्ट करने के लिए जो साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है, साइन इनवर्स एक्स इक्वल टू टेन इनवर्स यहां पर एक्स बाय वन माइनस एक्स स्क्वायर हो गया. अब यहां पर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, सो साइन इनवर्स वन बाय अंडर रूट 17 इक्वल टू टेन इनवर्स, ऊपर में हो जाएगा 1 by under root 17, नीचे root over 1 minus 1 by 17, x square था इसीलिए 1 by 17 हो गया. Okay, so now tan inverse, ऊपर में 1 by under root 17, नीचे भी यहाँ पर under root 17 आ जाएगा, और यहाँ पर root over 17 minus 1, so 17 root 17 cancel out, so tan inverse 1 by 17 minus 1 16, so that one equal to 4. Okay, so tan inverse 1 by 4 हो गया. इस तरह से हम यहाँ पर cos inverse का भी formula apply करेंगे, so cos inverse x equal to tan inverse, now ऊपर में होगा 1 minus x square और नीचे होगा x, so यहाँ पर हम लिखेंगे cos inverse 9 by root over 85, यहाँ पर formula apply करेंगे tan inverse root over 1 minus 81 by 85, नीचे होगा 9 बाई रूट ओवर 85. ओके, सो यहाँ पर भी रूट ओवर 85 कैंसिल आउट हो जाएगा अप एंड डाउन, और यहाँ पर आ जाएगा आपके पास 2 बाई 9. ओके, क्योंकि 2 बाई 9, यहाँ पर 9 रह जाएगा नीचे, और ऊपर में आपको यहाँ पर 4 मिलेगा, रूट ओवर 4 मीन्स 2. सो मैंने कॉस इनवर्स और साइन इनवर्स को टेन इनवर्स में कन्वर्ट कर लिया, तो अब मेरा जो इक्वेशन रहेगा यहाँ पर, हम लिखेंगे टेन इनवर्स 1 बाई 4 प्लस टेन इनवर्स 2 बाई 9, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर साइन इनवर्स था, यहाँ पर कॉस इनवर्स था. अब टेन इनवर्स 1 बाई 4 प्लस टेन इनवर्स 2 बाई 9 जब मिल गया, हम यहाँ पर टेन इनवर्स x प्लस y का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे,
सो ऊपर में लिखेंगे 1/4 प्लस 2/9, नीचे 1 माइनस, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे 1/4 इंटू 2/9 हो गया। सो tan इनवर्स, यहाँ पर एलसीएम आ गया, यहाँ पर आपको 4 9 36, सो यहाँ पर 9 और यहाँ पर 8, और यहाँ पर आपको पास 18 एलसीएम आ गया, सो 18 माइनस 1 ओके अब कैंसिल आउट हो जाएगा 2, सो tan इनवर्स 17/2 और यहाँ पर नीचे 1/17, सो 17 17 कैंसिल आउट, योर फाइनल आंसर tan इनवर्स हाफ ओके दैट इज योर फाइनल आंसर। सो सम नंबर 7 हो गया, चलिए अब द लास्ट वन सम नंबर 8। सम नंबर 8 में दिया हुआ है साइन इनवर्स 8/17 प्लस कॉस इनवर्स 4/5, दैट वन इक्वल टू कॉट इनवर्स 36/77। एकदम सेम टू सेम है, पहले आपको साइन इनवर्स को टेन इनवर्स में कन्वर्ट करना होगा, फिर कॉस इनवर्स को भी टेन इनवर्स में कन्वर्ट करना होगा एज सेम एज द प्रीवियस वन, फिर आप यहाँ पर tan इनवर्स x प्लस tan इनवर्स y का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, फिर आपका आंसर लास्ट में tan इनवर्स में आएगा। अब tan इनवर्स को आप cot इनवर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, मोस्ट प्रोबेबली आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा tan इनवर्स 77/36, अब उसको उल्टा करके आप लिखेंगे cot इनवर्स 36/77 ओके। सो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। नाउ नेक्स्ट वन सम नंबर 8। Evaluate the following. Here the first one, 10 into 2 tan inverse half minus cot inverse 3. Okay, you have to find out the value of this one. So first, यहाँ पर आपको एक formula लिखना होगा 2 tan inverse x. इसका formula होता है tan inverse 2x by 1 minus x square. Okay. और आपको मालूम ही है cot इनवर्स x का फॉर्मूला होता है tan इनवर्स 1/x ओके। तो पहले हम यहां पर क्या करेंगे, tan लिखेंगे, जो 2 tan इनवर्स x है इसको tan इनवर्स में कन्वर्ट करेंगे, सो tan इनवर्स यहां पर 2 into x दैट मींस 2 into half, 1 minus half square दैट मींस 1/4, और जो cot इनवर्स था उसको लिखेंगे tan इनवर्स 1/3। सो यहां पर tan बाहर में, यहाँ पर tan इनवर्स 2 into half means 1, नीचे आ जाएगा यहाँ पर 4 minus 1 3, सो ऊपर में 4 लिख देंगे, सो 4/3 हो गया, minus tan इनवर्स 1/3 ओके। अब यहाँ पर हम क्या फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, अब यहाँ पर हम tan इनवर्स x minus tan इनवर्स y का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, और फॉर्मूला होता है पहले ऊपर में x minus y, फिर नीचे 1 plus x इंटू वाई ओके, एकदम इजी फॉर्मूला है। तो यहां पर हो जाएगा tan, फिर यहां पर tan इनवर्स, अब यहां पर 4 माइनस 3, सो 3/3 इट्स 1 हो गया ओके। अब नीचे यहां पर देखिए 4/9, सो 9 प्लस 4 यहां पर हो जाएगा 13, 13/9, 9 को हम यहां पर ऊपर लिख देंगे, सो tan tan कैंसिल आउट हो जाएगा, योर फाइनल आंसर इज 9/13। Now the last one, sum number 8-2. So this is the last one for this video. So guys, if you like my video, please share this video and please subscribe my channel. So here 10, then 2 tan inverse 1/5 minus pi by 4. So pehle hum kya karenge, pehle hum 2 tan inverse jo aapke paas diya hua hai, 2 tan inverse 1/5, isko hum tan inverse mein convert karenge. Clear? Ab tan inverse mein convert karne ke liye aapko formula maloom hi hoga. Yahan par tan inverse then 2 into 1/5, सो 2/5, नीचे 1 माइनस 1/5 का होल स्क्वायर, सो 1/25 ओके। सो इस तरह से यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा tan इनवर्स 10/24 ओके। सो यहाँ पर हम लिखेंगे tan, फिर इसको चेंज करके लिखेंगे tan इनवर्स 10/24 ओके, और यहाँ पर जो पाई बाई 4 है, पाई बाई 4 को चेंज करके लिखेंगे tan इनवर्स 1। अब यहाँ पर आप फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, किसका फॉर्मूला, tan इनवर्स x माइनस tan इनवर्स y का फॉर्मूला, सो यहाँ पर हो जाएगा 10/24 माइनस 1, नीचे 1 माइनस 10/24 इंटू 1 ओके। अब इसको यहाँ पर आप सॉल्व करेंगे, सो आ जाएगा tan, यहाँ पर tan इनवर्स, फिर
फिर यहाँ पर माइनस सेवन बाई सेवनटीन, सो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा माइनस सेवन बाई सेवनटीन। ओके,